أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربي زدني علما إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. یہ ایک ہی آیت ہے, آیت مبارکہ 40 نمبر اور سورہ توبہ ہے 10واں سپارہ ہے, آیت نمبر 40. الا تنصروہ, ہو ضمیر ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, اگر تم ان کی مدد نہیں کرو گے, یہاں ہو ضمیر کا ترجمہ محبوب کر دیا ہے, اگر تم یعنی محبوب کی مدد نہ کرو تو بے شک اللہ نے ان کی مدد فرمائی جب کافروں کی شرارت سے انہیں باہر تشریف لے جانا ہوا, صرف دو جان سے, کوئی زیادہ لوگ نہیں تھے, ٹھیک ہے. جب وہ دونوں غار میں تھے اور جب اپنے یار سے یعنی اپنے صاحب سے فرماتے تھے غم نہ کھا بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے, تو اللہ نے اس پر اپنا سکینہ اتارا, اس اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنا سکینہ اتارا اور ان فوجوں سے اس کی مدد کی جو تم نے نہ دیکھی, اور کافروں کی بات نیچے ڈالی, سفلا اور اللہ ہی کا بول بالا ہے اور اللہ غالب حکمت والا ہے. اس سے پہلے ہم نے جو دو آیات تلاوت کی تھیں اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ غزوہ تبوک کے لیے نکلنے کے بارے میں, تو یہاں بات یعنی ربط یہ ہے پچھلی آیت سے کہ یعنی اگر تم تبوک کے لیے نہیں نکلو گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد نہیں کرو گے جو آپ دین لے کر آئے ہیں, اس دین کے پھیلاؤ کے لیے, اس کی حفاظت کے لیے اگر تم مدد نہیں کرو گے تو وہ خود اللہ اکیلا ہی آپ کی مدد کے لیے کافی ہے. دیکھ لو یعنی تم ذرا جائزہ لو, غور کرو کہ جب مکے کے مشرکوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا فیصلہ کر کے آپ کو وطن سے نکلنے پر مجبور کر دیا تھا اور اس کے ساتھ صرف ایک ساتھی تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون تھا, صرف ایک ساتھی تھے, اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے تم میں سے کسی کی مدد کیے بغیر خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کے ساتھی کی مدد کی تھی نا, اب بھی اسے تم میں سے کسی کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کے الہی کافی ہے. ہاں تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ دشمنان اسلام کے مقابلے کے لیے نکلو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے, ورنہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے نبی اور نبی کے ساتھ جو ساتھی ہیں, ساتھ دینے والے ہیں, ان کا حامی و ناصر, معاون و مددگار اور محافظ و کارساز ہے. جس رب نے, رب العالمین نے اس نازک وقت میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی تھی وہ اب بھی ان کا ناصر ہے, ان کا مددگار ہے. ہجرت کا مختصر واقعہ یوں ہے, آپ کو پتہ ہے کہ جو کچھ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ کفار نے اپنی مجلس شورا میں طے کر لیا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ کا فیصلہ اسی وقت آ گیا جیسے ان کی مجلس شورا کا جو یعنی جو پلان تھا, میٹنگ تھی, جیسے وہ کمپلیٹ ہوئی اللہ تعالیٰ کا حکم آ گیا کہ بس آپ نکل جائیے, ٹھیک ہے. کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب ہوا تھا کہ ان کو لے کر اور آپ مکے سے ہجرت کر کے مدینہ شریف تشریف لے جائیں, اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تیاری کر کے اور پھر آپ دونوں حضرات مکے سے نکلے اور جو ہم غار ثور کے نام سے جس کو جانتے ہیں وہاں آ کر قیام فرمایا, جو کہ 3 دن پر یعنی یہ قیام 3 دن تک جاری رہا. 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی غار ثور میں مقیم رہے تھے.
ताकि आपके ताकुब में निकलने वाले लोग वापस चले जाएं और आप फिर मदीने शरीफ की तरफ तशरीफ ले जाएं। उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये फिक्र लाहिक थी कि कहीं ऐसा ना हो कि इनमें से कोई झांक कर देख ले और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी तरफ से कोई इन्हें तकलीफ पहुंचे, कोई नुकसान पहुंचे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की घबराहट और परेशानी को देख कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें तसल्ली दे रहे थे और साबित कदम रख रहे थे, एक तरह से कहें साबित कदम रहने की तलकीन फरमा रहे थे कि परेशानी की कोई बात नहीं है, ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, यानी आप परेशान न होइए, आप गमगीन न होइए, अल्लाह ताला हम दोनों के साथ हैं। इस नैन ने कहते हैं दो को, इस नैन ये तस्निया का सीगा है, सानिया का मतलब है दूसरा, दो में दूसरा, वो दो में दूसरा सबको पता है, एक तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और दूसरे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। ये हदीस शरीफ बुखारी शरीफ की है 3653 और मुस्नद अहमद में भी ये हदीस मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इरशाद फरमाया, हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया और उनसे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि जब हम गारे सौर में छुपे थे तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि अगर मुशरिकीन के किसी आदमी ने अपने कदमों पर नज़र डाली तो वो ज़रूर हमको देख लेगा, ज़रूर देख लेगा। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अबू बकर, उन दो का कोई क्या बिगाड़ सकता है जिनके साथ तीसरा अल्लाह है, मा जन्नु का, तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम्हारा क्या गुमान है, या अबा बकरिन बेस्नैन अल्लाहु सालिसुहुमा सालिसुहुमा, तीसरा जिसका अल्लाह है। ये कुरान की आयत भी है ना कि जब आप दो होते हैं तो तीसरा अल्लाह होता है और जब तीन होते हैं तो चौथा अल्लाह होता है, ना इससे कम ना इससे ज्यादा, यानी आप अगर अकेले भी हैं तो अल्लाह है, बहुत बड़े इज्तम में हैं फिर भी अल्लाह है। कैसे है अल्लाह ताला? अल्लाह ताला अपने इल्म और कुदरत के साथ सब कुछ मुलाहिजा और मुशाहिदा फरमा रहा है, उसके इल्म और कुदरत से कोई चीज़ ना बाईद है ना ही कोई चीज़ छुपी हुई है। इस हदीस को मुस्नद अहमद ने इस तरह बयान किया है, या अबा बकर, ठीक है, माजन्नों का बाद में है, यहाँ पर है पहले माजन्नों का बाद में या अबा बकरिन है। इस हदीस को मुस्लिम शरीफ में भी बयान किया गया है, इस हदीस को तिर्मिज़ी ने भी बयान किया है। और अगर आपको हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फ़दीलत देखनी है तो ये हदीस है 3653, ठीक है, 3653। तो इसके साथ ही बहुत सारी अहादीस जो है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़दीलत और बुजुर्गी के बारे में बयान हुई हैं। अगर कोई शौक़ रखता है पढ़ने का तो बुखारी शरीफ में यहाँ इस मकाम पर वो अपने शौक़ को पूरा कर सकता है। सानिया इस्नैन, दो में से दूसरा, से पहला मुराद कौन है? पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और दूसरे नंबर पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। तो ये तो हिजरत की बात हो गई कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दूसरे नंबर पर थे, कुरान ने बयान किया। और अक्सर अहादीस से आपको पता चलता है कि दीनी मनसबों और उहदों जो भी पोर्टफोलियोज थे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दूसरे नंबर पर फाइज होते थे, यानी दूसरे नंबर पर वही थे। तमाम सहाबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दूसरा नंबर जो था वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का था, वो दूसरे नंबर पर फाइज रहे। ठीक है, आप कोई भी चीज़ उठाकर देख लें और ये सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़माने में दर्जा देते थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। सबसे पहले मुसलमान भी वही हुए और लोगों को इस्लाम की दावत भी सबसे पहले उन्होंने दी, जिस पर बहुत से जलीलुल कदर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हुए। जंगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी अलग नहीं हुए, मरज़ुल यानी वफ़ात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहायत ताकीदी हुक्म के साथ और किसी भी दूसरे की इमामत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनकार के बाद, आपके कायम मकाम के हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पर खड़े हुए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में क्या हुआ, जगह मिली, वहीं पर आप दफन हुए। इस तरह अव्वल व आखिर सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दूसरा होने का शरफ हासिल रहा।
इस बुजुर्गी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु का, यानी आप देखें तो मकाम और मर्तबा बहुत ऊंचा है। ये बुजुर्गी उन्हीं को हासिल हुई कि वो दूसरे रहे हर मौके पर। ले साहिब ही साहिब, यहाँ जो है साहिब साथी होने का शरफ भी अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु का उन्हीं को हासिल है। साहब का लफ्ज असल में अक्सर औकात साथ रहने वाले के लिए इस्तेमाल होता है, इसीलिए बीवी को भी साहिबतुन कहते हैं। ठीक है, अभी हम आपको दिखाते हैं कि बीवी को साहिबतुन कहाँ कहा गया है। और जो शख्स हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को साहिब रसूल यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खास साथी और यार गार होने का मुनकिर है, इनकारी है, वो दर हकीकत कुरान का मुनकिर है। सूरह अनाम है, आयत नंबर 101 है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बदीउ समावाति वल अर्द अन्ना यकून लहू वलदु वलम तकुल लहू साहिबा। ये क्या है यहाँ पर? साहिबतुन, जब हम ठहरे तो क्या बन गया? साहिबा। ठीक है, व खलाका कुल्ल शय व हुवा बिकुल्ल शय अलीम। अहमद रजा का तर्जुमा है, फरमाया के बगैर या बे किसी नमूने के आसमानों और जमीन का बनाने वाला बदी है वल्ला, उसके बच्चा कहाँ से हो? ठीक है, अन्ना यकून लहू वलद, वलद कैसे आप कह रहे हैं कि अल्लाह का कोई बच्चा है? नाउज बिल्ला। वलम यकुल, वलम तकुल लहू, हालांकि, वाओ खालिया है, हालांकि उसकी तो औरत नहीं, औरत यहाँ तर्जुमा किया बीवी, साहिबा नहीं कोई, उसकी तो कोई बीवी नहीं है, साहिबतुन है ही नहीं कोई। ठीक है, और उसने हर चीज पैदा की है, सारी पैदाइश तखलीक उसी की है, लेकिन उसकी इस तरह नहीं जिसको आप औलाद कहते हैं, बच्चा कहते हैं, नहीं, और सब कुछ जानता है, उसके इल्म में सब कुछ है, उसके इल्म के खाते दायरे कार में हर चीज शामिल है। इज, जब हुमा दोनों, फिल गार, गार से क्या मुराद है यहाँ पर? इस गार से मुराद सौर पहाड़ की चोटी के करीब वाक़े गार है, जो मक्के से जनूब की तरफ तकरीबन 5 मील के फासले पर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन था कि आपका ताक़ुब किया जाएगा, पीछा किया जाएगा, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का रास्ता जो शुमाल की तरफ है छोड़कर जनूब की सिमत इख्तियार फरमाई और गारे सौर में छुप गए, ताकि तलाश करने वाले आपको आसानी से पा न सकें। मुहक्किकीन की तहकीक, मुअर्रिखीन की तारीख से पता चलता है कि गार का जो मुंह था, सुराख जिससे अंदर जाया जाता है, वो बहुत छोटा था, बहुत तंग था, उसमें सिर्फ लेट कर ही इंसान अंदर दाखिल हो सकता था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु पहले खुद अंदर गए, गार सौर को तमाम यानी जो सुराख वगैरह थे वो बंद किए, उसकी सफाई सुथराई की, उसको साफ किया, और फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदर बुलाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अंदर तशरीफ ले गए। अभी भी ये कहा जाता है कि इस गार का दहाना, उसका मुंह इतना तंग है कि अंदर सिर्फ लेटकर ही जाना मुमकिन है। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तलाश शुरू हो गई, जैसे ही पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से निकल गए हैं तो तलाश शुरू हो गई। ठीक है, और फिर आपकी गिरफ्तारी पर इनाम मुकर्रर हो गया, और दुश्मनों ने आपकी तलाश के लिए हर मुमकिन कोशिश शुरू कर दी। मक्के वालों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को शहीद कर देने या जिंदा पकड़ कर लाने के लिए 100 सुर्ख ऊँटों के इनाम का ऐलान कर दिया। इनाम का ऐलान भी बहुत बड़ा था और लालची लोग भी बहुत बड़े बड़े थे, तो अरब के बहुत से लोग यानी मक्के के लोग निकल पड़े इस इनाम के लालच में, और बड़े यानी तेज़ रफ्तार घोड़ों पर सवार होकर के यानी तेज़ रफ्तार घोड़े जो हैं वो जल्दी से यानी इधर उधर तलाश में जो है इलाके के छप्पे जैसे कहते हैं ना कि उसको छान मार रहे हैं, तो इधर जो है ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ के ले आए। तो अहले मक्का तलाश में इधर उधर मारे मारे फिर रहे थे, तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो कहते हैं कयाफा सनास, कयाफा सनास उसे कहते हैं जो यानी चप्पल और जूते के निशान से जो है ना पहचान ले कि जूते किधर किधर से गए हैं, चप्पल के निशानात किधर किधर मिल रहे हैं,
ठीक है, या घोड़ा किधर गया है, ऊँट किधर गया है, तो उसके उससे पहचान लेते हैं। तो फिर उन्होंने इस यानी इस तरह से उसको भी ढूंढ लिया इन्होंने, ऐसा खोजी जो यानी पाँव के कदमों के निशान से देखते देखते उस गार के दहाने तक पहुंच जाए। ठीक है, तो बहरहाल इस तरह की खोजी उनको मिल गए और वो वहां तक पहुंच गए। जब कदमों की आहट सुनाई दी तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने झुक कर देखा तो मालूम हुआ कि कुफार की एक जमात गार के मुंह पर खड़ी है। हदीस शरीफ में इसकी पूरी वजाहत मौजूद है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खतरा महसूस होता है और आप जाहिर खौफजदा हो जाते हैं, डरते हैं, बड़ों बड़ों का हाल खराब हो जाए, हम जैसे लोग हो तो अल्लाह जाने हमारा क्या हो। आप देखें ना कि यानी एक तरह से जल्लाद खड़े हुए हों आपके सामने, आपके आपकी जान के दुश्मन आपके करीब हों, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या हाल होगा कि जब आप यूं खतरा महसूस करें और ख़तरे में हर तरफ से घिरे हुए हों, आपकी बेचैनी का कोई क्या अंदाज़ा लगा सकता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, अगर इन्होंने हमें देखा तो इन्हें झुक कर भी देखेंगे, अपने पाँव की तरफ भी देखेंगे तो हमको तो ये देख लेंगे। तो फिर उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना। यहाँ पर ठहर कर, यहाँ पर रुक कर एक चीज़ जो है वो है काबिल गौर। आप गौर करें इस जगह पर थोड़ी देर, आप यानी आप अपने आप को बिल्कुल यानी रिलैक्स फील करें और फिर उस पर गौर फिक्र करें, सोचें थोड़ी देर के लिए। अगर आपके हाथ में मोबाइल है, मोबाइल बंद कर दें, स्विच ऑफ कर दें, फिर सोचें, खुले हुए दिमाग के साथ सोचें, इन्नल्लाहा मअना, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। ये साथ कौन सा साथ है? ये साथ एक खास साथ है, खास अल्लाह ताला की खसूसियत है। आप जरा इस पर गौर करें, अल्लाह ताला की खास मदद, खास नुसरत, खास रहमत, वरना आम साथ, आम मायत ये तो हर शख्स को हासिल है कि अल्लाह ताला मुलाहिजा और मुशाहिदा कर रहा है हर शख्स को। अल्लाह ताला अपने इल्म कुदरत से हर एक के साथ है। ठीक है, वह हुआ महाकुम आई ना माकुम तुम, सूरह हदीद में आप पढ़िए जाके आयत नंबर 4 सूरह हदीद, वह हुआ महाकुम आई ना माकुम तुम। ठीक है, और वो तुम्हारे साथ है, तुम जहाँ कहीं भी हो, कहाँ जाओगे उसके जमीन आसमान से निकल के, उसके इल्म कुदरत से निकल कर कहाँ जाओगे, उसकी समात और बसारत से निकल कर कहाँ जाओगे। वो आपकी सुन भी रहा है, आपको मुलाहिजा भी फरमा रहा है। ठीक है, और यहाँ एक चीज़ और भी गौर करें कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़दीलत, ख़ास फ़दीलत ज़ाहिर है कि जब मूसा अलैहि सलाम के समंदर के किनारे पर पहुँचने पर और फ़िरऔन की फ़ौज को देखने पर आपकी कौम ने अपने पकड़े जाने का ख़तरा पेश किया तो मूसा अलैहि सलाम ने क्या फ़रमाया था? कल्ला इन्ना मअया रब्बी, सूरह शुआरा में पढ़िए और भी जगह पर है, हरगिज़ नहीं, नामुमकिन है, इम्पॉसिबल। मूसा अलैहि सलाम ने क्या कहा था? इम्पॉसिबल, हरगिज़ नहीं, बेशक मेरे साथ मेरा रब है। माइया, माइया यानी अल्लाह ताला की माइयत में अपने साथ किसी को शरीक नहीं किया, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाहा मअना, बेशक अल्लाह हम दोनों के साथ है, अल्लाह ताला हम दोनों के साथ है। ठीक है, यहाँ ये सीगा जो है यानी तस्निया जमा दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ जमा का तो कोई काम ही नहीं था ना, यहाँ तो ज़ाहिर दो ही अफराद थे ना, जिसमें से एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही हैं, साहिब हैं। मूसा अलैहि सलाम के साथ बहुत बड़ा इज्तमा था, लेकिन उसमें हर तरह के लोग थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ही आपके साथ ही थे, एक ही साहिब थे, लेकिन वो एक ख़ास थे और उनको एक खसूसियत हासिल थी। फ़ानज़लल्लाहु सकीनतहु अलैह, फिर अल्लाह ताला ने उन पर अपनी सकीना तस्कीन नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने अपने नबी पर यानी ताईद और नुसरत को नाजिल फरमाया। और ये भी कहा गया है कि इस ज़मीर का मरजा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। फिर फरमाया वो अय्यदहु बिजुनूदिल लम तरौहा, और उनको ऐसे लश्करों से मदद दी जो तुमको नज़र नहीं आते थे, यानी फरिश्तों को उनकी मदद के लिए नाजिल फरमाया। और उसने काफिरों की बात को पस्त कर दिया, और बात तो अल्लाह ही की बुलंद है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि काफिरों की बात से मुराद शिर्क और अल्लाह की बात से मुराद ला इलाहा इल्लल्लाह है। कुरान मजीद की तिलावत और अहादीस मुबारका का मुतालिया करने से पता चलता है कि नबी की जो कुव्वत यकीन है वो इंसान समझ नहीं सकता। वो कुव्वत यकीन आप मुलाहिजा कर सकते हैं, लेकिन उसको आप यानी समझ नहीं सकते, पढ़ सकते हैं। तवक्कल अल्लाह का वो मकाम जो शान रिसालत के शाया है,
اس وقت اللہ تعالیٰ نے اطمینان و تسکین کی ایک مخصوص کیفیت تعریف فرمائی جو آپ ان دونوں حضرات کے لیے خصوصیت کے ساتھ بیان ہوا ہے. لا تحزن ان اللہ معنا, معنا بتا رہا ہے دونوں حضرات اس میں شامل ہیں, اور حدیث کے الفاظ بھی جو ہم نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر تمہارا کیا خیال ہے ان دو کے بارے میں جن کا تیسرا اللہ ہے ساتھ میں ہے, ساتھ ایک خاص معیت حاصل ہے, اللہ کی مدد ساتھ میں ہے. جب اللہ کی مدد ساتھ میں ہو تو بس پھر فکر کی کیا بات ہے, میں آپ تو ذرا سی دیر میں گھبرا جاتے ہیں. میری اور آپ کی یعنی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور یقین اور اللہ کے نبی کا یقین, ذرا آپ تھوڑا سا اس کو دونوں کو کمپیریزن کرے کر ہی نہیں سکتے. خیر بہرحال جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھٹکا محسوس کر رہے تھے, جو بے چینی فیل کر رہے تھے, وہ بھی ان کی یعنی بے چینی دور ہو گئی, پریشانی دور ہو گئی, اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک سکون عطا فرمایا, سکینت ان پر نازل فرما دی. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو آپ کی بڑی صاحبزادی تھیں, وہ کھانا پہنچاتی تھیں. آپ کے صاحبزادے ہر روز کی نئی خبریں دے جاتے, اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چرواہا تھا جس کو عامر کے نام سے جانتے ہیں, وہ رات کے وقت ریوڑ لے کر آتا اور تازہ دودھ پیش کرتا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کنبے کا, خاندان کا, فیملی کا ہر فرد بلکہ غلام تک اتنے مخلص اور قابل اعتماد تھے کہ کسی نے راز کو فاش نہیں کیا, راز کو افشا نہیں کیا, ٹھیک ہے, کھلنے نہیں دیا, یعنی جو سیکرٹ تھا بس ویسے ہی رہا. اور گراں قدر اتنا بڑا انعام کا لالچ ان کے غلام کے دل کو بھی نہیں للچا سکا. کفار مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کی جو سازش کی تھی اس طرح ناکام ہوئی, اور اللہ کی بات جو ہمیشہ بلند رہتی ہے اس موقع پر بھی بلند ہو گئی. واللہ عزیز حکیم, یہاں پر عزیزن ہے ادھر حکیمن ہے, ٹھیک ہے, اور اللہ بڑا زبردست ہے, یعنی انتقام لینے اور مدد کرنے میں وہ بہت زبردست ہے. جو اس کے دروازے پر, اس کے دربار میں, اس کے سامنے جھک جاتا ہے, اس کے باب عالی پر سر جھکاتا ہے اور اسی مالک سے لو لگاتا ہے, اس کی کتاب پر ایمان رکھتا ہے, وہ اللہ اس کو کبھی بھی ذلیل و رسوا نہیں کرتا, اور وہ کبھی بھی ذلیل و رسوا نہیں ہو سکتا. اور حکیم اللہ نے فرمایا وہ بڑی حکمت والا ہے اپنے تمام اقوال و افعال میں, ہر کام میں حکمت ہے. جو تکلیف آتی ہے مسلمانوں پر اس میں بھی کوئی حکمت پوشیدہ ہوتی ہے, اور جب ان کو نوازا جاتا ہے تو جبھی بھی اس میں پیچھے کوئی حکمت پوشیدہ ہوتی ہے. یہ راز میں اور آپ جان سکیں یا نہ جان سکیں, بہرحال حکمت ضرور ہوتی ہے. اللہ کے حکم کا بول بالا ہے, اور اللہ تعالیٰ ہی کا حکم جو ہے سب سے اوپر رہتا ہے. یہ زمین میں فسادی لوگ فساد کرتے ہیں, اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ان کو غلبہ بھی دے دیتے ہیں, تو یہ پھولے نہیں سماتے, سمجھتے ہیں شاید کہ ہمارا بھی کچھ اس میں یعنی حصہ ہے. نہیں, ایک وقت ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمائش کے لیے وقت دیا ہوتا ہے, اس میں بھی کوئی حکمت ہوتی ہے. اس لیے بہرحال ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اگر موقع دیں اور وقت دیں اور کوئی کسی قسم کی آپ کو بھلائی اور عزت سے نوازیں, تو اس میں انسان کو ساری نعمتوں کو اللہ کی طرف ہی منسوخ کرنی چاہیے. بہرحال لوگ اس وقت بھول جاتے ہیں, بھولنا ہمیں نہیں چاہیے. اللہ نے فرمایا وجعل کلمۃ الذین کفروا سفلی, اگر آپ غور کریں پتہ چلے گا ہجرت کے وقت, بدر کے وقت, احد اور خندق اور حدیبیہ اور فتح مکہ اور حنین اور تبوک, ہر جگہ کفر کو اللہ تعالیٰ نے نیچا دکھایا. وَكَلِمَتُ اللَّهِ الْعُلْيَا, اور اللہ تعالیٰ کا بول بالا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا ہی بول بالا ہے, اور اس کی بات ہی سب سے اونچی ہے. اگر کہیں مسلمان نیچے رہے تو اللہ کی بات کے نیچا ہونے کی وجہ سے نہیں, بلکہ اپنے ایمان و عمل کی کسی کمی کی وجہ سے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو سورہ آل عمران میں فرما دیا, بتا دیا, اور جگہ قرآن میں مختلف انداز سے اللہ نے بیان فرمایا, اور تم ہی غالب ہو اگر تم مومن ہو. تو اگر تم غالب نہیں ہو رہے ہو تو پھر اپنے ایمان کو چیک کرو. وانتم الاعلون ان کنتم مومنین, غلبہ تمہارا ہوگا لیکن شرط یہ ہے کہ تمہیں ایمان والا ہونا پڑے گا. اگر تم ایمان والے ہو تو تمہارا غلبہ ضرور ہوگا. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا,
यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों के साथ जिनको तुमने देखा नहीं, जिन्होंने ताकुब करने वालों की निगाहें आप पर पड़ने ही नहीं दी। कोशिश तो बहुत बहुत की उन्होंने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ लें, लेकिन पकड़ नहीं पाए। तो कैसे नहीं पकड़ पाए, क्या हुआ था? अल्लाह ने मदद फरमाई थी, फरिश्तों ने उनकी आंखें बंद कर दी थी। देखना भी उन्होंने चाहा तो देख नहीं सके। वहां तक तो पहुंच गए, वहां तक तो उन्होंने देख लिया कदम के निशानात से, वहां वहां तक बिल्कुल वो पहुंच गए परफेक्ट अंदाज में, बिल्कुल सही सही रास्ता देख लिया और पहुंच गए। लेकिन फिर क्या वजह हुई कि गार की तरफ उनकी तवज्जो नहीं हुई। तो बहुत से लोग कहते हैं कि वो मकड़ी ने जाला बुन दिया था और कबूतरी ने अंडे दे दिए थे। तो ये सब बातें देखें, सही हदीस पे तो कहीं साबित नहीं है, ठीक है, कि अनकबूत यानी मकड़ी ने जाला बुना था और कबूतरी ने घोंसला बनाकर अंडे दिए थे। तो सही अहादीस में आपको कहीं पर ये बात नहीं मिलती। अलबत्ता हाँ, कहीं ज़ईफ़ किस्से इस तरह के मिल जाते हैं। तो बहरहाल कुरान और हदीस में इस तरह की यानी सही बातें नहीं मिलती, तो हमें ज़रूरत नहीं। अल्लाह ने मदद फरमाई, बस मदद फरमाई, और अल्लाह ताला किसी भी तरह से मदद कर सकते हैं। उसके लिए कबूतरी का अंडा देना और मकड़ी का जाला बुनना कोई ज़रूरी तो नहीं है। अब इन आयात मुबारका में हम अपना सबक निकालें तो हमें सबक क्या मिलता है, यानी पीछे वालों को, पढ़ने वालों को, सुनने वालों को इसमें सबक क्या मिलता है? क्योंकि सबक तो है ना, बगैर सबक के तो जाहिर है आपको दिल बहलाने के लिए दास्तान तो नहीं सुनाई जा रही है, ठीक है, किस्सा गोई तो नहीं हो रही है कि हाँ भाई किस्सा सुनो आओ, जैसे बच्चे कहानी सुनते हैं दिल बहलाने के लिए। तो यहाँ दिल तो नहीं बहलाया जा रहा है ना। आपको अगर एक वाकया सुनाया जा रहा है तो उसमें कोई सबक भी तो है पोशीदा, कोई सबक भी तो है हमारे और आपके लिए। अल्लाह ताला ने मुझे और आपको बताया है कि देखो अल्लाह का दीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की किताब, इसके यानी मिशन को आगे बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला किसी के, किसी इंसान के लिए किसी के मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला को किसी इंसान की नुसरत और इमदाद की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह किसी के मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला अपने नबी को, अपने दीन को, अपनी किताब को बराह रास्त गैब से इमदाद पहुंचा सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद ये सारा अल्लाह ने बयान आपको सुनाया, जैसा कि हिजरत के वक्त हुआ, उसके अलावा भी आगे पीछे हम कुरान में पढ़ रहे हैं कि बार बार अल्लाह ताला की तौफीक रफीक मदद पहुंचती ही रही, ठीक है। और हिजरत के वक्त भी एक सिद्दीक अकबर के सिवा तो कोई भी तो नहीं था, दुश्मनों के यानी कितने प्यादे सवार ताकुब कर रहे थे, और यही नहीं कि कर रहे थे बल्कि पहुंच भी गए थे उस जगह तक, आपकी जाए पनाह तक पहुंच भी गए थे। और जहां पहुंचे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां बैठे हुए थे, तो वो कोई बहुत मजबूत मुस्तहकम, बहुत यानी ज़बरदस्त किस्म की कोई महल, कोई किला तो नहीं था, बल्कि गार था एक सिंपल, जिसका मुंह भी खुला हुआ था, ठीक है। तो वहां तलाश करते करते वहां उसके किनारे पर दुश्मन पहुंच चुके थे, और रफीक गार अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपनी जान का तो गम नहीं था, मगर सहम गए थे। वो किस लिए सहम गए थे? इसलिए सहम रहे थे कि ये दुश्मन सरदार जो हैं, दुश्मन जो आए हैं, तो ये किसको शहीद करने के लिए, किसको पकड़ने के लिए आए हैं? वो जो सरदार हैं, वो जो नबी हैं, वो जो रसूल हैं अल्लाह के, जिनकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। अगर ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला आवर हो जाएंगे तो क्या होगा? फिर हम अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे? लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान को भी जरा थोड़ी देर के लिए जरा सामने रखिए कि आप तो पहाड़ भी जलजला आता है तो हिल जाते हैं, पहाड़ भी हिल जाते हैं, पहाड़ों में भी लावे पक जाते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईमान तो पहाड़ से भी ज्यादा मजबूत। सोचिए जरा, ये नहीं कि सिर्फ आप खुद मुतमइन थे, बल्कि सिद्दीक अकबर को भी फरमा रहे थे कि कोई गम की बात ही नहीं है, गम नहीं करो, अल्लाह हमारे साथ है। तो ये हाँ सबक है बहुत सारे, गौर करते जाइए। ये बात कहने को तो सिर्फ दो लफ्ज़ हैं जिनका बोलना बहुत आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, मगर सुनने वाले ज़रा हालात का पूरा जायज़ा लें, पूरा नक्शा सामने रख कर, दिल पर हाथ रख कर देखें कि महज तो ये मादियत यानी सामान पर, चीज़ों पर, असलहों पर भरोसा रखने वाले, उस पर नज़र रखने वाले ये इत्मीनान कैसे कर सकते हैं? उनको इत्मीनान हासिल ही नहीं हो सकता, उनके लिए ये इत्मीनान मुमकिन ही नहीं है, ठीक है, कि वो ये इत्मीनान कर लें कि हाँ भाई अल्लाह हमारे साथ है, तो हम जो है अगर कम भी हैं हमारे पास, हमें दुश्मन हम करीब भी हैं तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, नहीं, उनको ये इत्मीनान नहीं हासिल हो सकता।
तो बहरहाल ये अवाम उन्नास के बस की बात नहीं है, लेकिन बहरहाल कोशिश करनी चाहिए कि हमें नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलने का हुक्म दिया गया, और वही सबसे बेहतरीन तरीका है जो नबी ने अमल करके दिखाया। और जाहिर है कि जब अल्लाह के बंदे अल्लाह पर भरोसा करते हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से उनके लिए मदद नाजिल होती है। ये कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई बात कहें आपके सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम के लिए ख़ास है या हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबा के लिए ख़ास है, नहीं, ये बात वाले भी अगर अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करेंगे तो उनके भी अल्लाह ताला कल्ब पर तसल्ली नाजिल फरमाते हैं, ठीक है। और फिर ऐसे लश्करों से अल्लाह ताला इमदाद फरमाते हैं जिनको मैं और आप नहीं देख सकते, लेकिन बस वही बात है कि शर्त है कि ईमान भी हो और फिर कामिल यकीन भी हो। एक तालिबे हक के लिए इस आयत का हर कलिमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत व रफ़ात का इनादार है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आपके साहिब हैं उनके लाजवाल सिद्क व वफा का शाहिद और आदिल है। लेकिन क्या कहेंगे आप उन लोगों को जिनके दिलों में तासुब हो और हठधर्मी हो, और जिद और हठधर्मी भी हो, उसके साथ साथ ये कि जब तासुब की पट्टी बंध जाती है तो फिर अक्लो खिरद कहते हैं ना, खलूस, ये सब कुछ मिट जाता है, बल्कि ये कहें सत्यानाश हो जाता है, ठीक है। कहते हैं कि जुनू का नाम खिरद रख दिया, खिरद का जुनू जो चाहे आपका हुस्न करिश्मा साज करे। तो जब ऐसा मामला होता है तो लोग सही को गलत और गलत को सही करने लगते हैं, और जाहिर है चूँकि अकल का मलिया मेट या सत्यानाश हो चुका होता है तो अब ना अकल में खलूस है और ना ज़ुबान में, यानी कहना चाहिए कि एतराफ़ हक है, और ना कलम से इजहार सदाकत की जुर्रत है, ठीक है, यानी कुछ भी नहीं है। अब आप ये कहें कि अक्ल व फहम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, यानी सब कुछ, यानी उनकी कहना चाहिए तासुब की पट्टी ने छीन लिया होता है उनसे, तो अब इंसान इल्म व दानिश के बुलंद बांग दावों के बावजूद ऐसी बहकी बहकी बातें करने लगता है कि सुनने वाले कहना चाहिए कि बस हैरत व ताज्जुब में ही डूब जाता है, बेचारा क्या करे। तो यहाँ पर इस आयत में चूँकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़दीलत बयान हुई है और बहुत से लोग इसको मिटाने की कोशिश करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर ये बात यानी वाज़े कर देना बहुत मुनासिब है और समझना भी बहुत ज़रूरी है कि ताकि जो लोग अहले बैत से मोहब्बत करते हैं और जो लोग सहाबा कराम से मोहब्बत करते हैं, जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दोस्ती का और मोहब्बत का लिहाज और ख्याल रखते हैं, तो फिर वो पूरी बात समझ जाएं और कहीं ऐसा ना हो कि अहले बैत की मोहब्बत के आड़ में इस्लाम के जो यानी इमारत है उसको कहीं ढाने ना लग जाएं, ठीक है। तो उन तमाम नापाक कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम उन बातों को भी यानी ज़ेर बहस लाएँ, उनको समझें, ताकि सादा लोग आवाम किसी गलतफहमी का शिकार होकर मता ईमान को गुम न कर बैठे। बहरहाल तो यहाँ पर ये बात ज़रूरी है समझना कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो शख्सियत है उसको अच्छी तरह समझ लीजिए, क्योंकि उसको लोगों ने दबाने की, मिटाने की और गलत करने की बहुत कोशिश की है। तो कुछ लोग कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़दीलत को साबित करने के लिए आप लोग जो ये आयत तैयबा को पेश करते हो और कहते हो कि आपको सफ़र हिजरत में रफाकत की सआदत हासिल हुई, लेकिन तुम्हारा ये कौल बेबुनियाद है। अगर अल्लाह ताला के हुक्म से अबू बकर ने रफाकत की होती तो उसे वजह शर्फ कहा जा सकता, लेकिन ये तो अज़ खुद साथ हो लिए थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको साथ चलने से इसलिए नहीं रोका कि कहीं ऐसा ना हो कि वो कुफ्फार को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की खबर दे दें और इस तरह वो गिरफ़्तार करवा दें, ठीक है। तो अब आप ज़रा थोड़ी देर के लिए गौर करें कि जब अल्लाह ताला की तौफीक यानी साथ इंसान का छोड़ दे, जब वो इंसान अल्लाह को नाराज़ कर दे और दिल पर और आँखों पर इंसान के तासुब की पट्टी बन जाए, तो फिर इंसान ऐसी बेसरूपा बातें करने लग जाता है और फिर इंसान कभी ऐसी बातें भी करता है जो इंसान के दूसरे के अकल में भी ना आए। तो बाद मुसन्निफीन ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत को दागदार करने के जुनून में आयत तैयबा पर तरह तरह की यानी तवा आजमाई करने की कोशिश की है, और वो ऐसी है कि अगर आप पढ़ें और सुने तो दिल आपका लरस जाए। बहरहाल
आपको इतना बताते चलें, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिजरत का जो प्लान हुआ था, जो प्रोग्राम बना था, वो बड़ी राजदारी से तय पाया था। जब कुफार कबाइल के नौजवान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लेते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में अल्लाह ताला ने उनकी यानी आँखों को कहना चाहिए बंद कर दिया और आप तशरीफ़ ले गए, और अब आप ये बताएं कि यानी बात जो है वो ये है कि दरियाफ्त अमर ये है कि इस राज से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हों को किसने आगाह किया, पता कैसे चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करने वाले हैं, कैसे पता चला? ठीक है, अब आप सोचें, या तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, आपने आगाह किया होगा, और फिर दूसरे कौन थे, हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हों थे, या तो उन्होंने बताया, तो अब इन दोनों में से किसी एक ने बताया होगा, तो अब इसका आप क्या मतलब क्या माना निकालेंगे? साफ माना यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हों पर कामिल एतमाद था, वरना अपने दुश्मन को ऐसे राजों से आगाह करना, तो आप बता जान सकते हैं कि आप भी ऐसा काम नहीं करते, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप ऐसी बात कैसे लगा सकते हैं, हैं? जो कि ज़ाहिर है अक़ल में तमाम इंसानों से बढ़कर नबी होते हैं, आप उन पर यह इल्ज़ाम कैसे धर सकते हैं? और अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बताया होगा, ठीक है, ये बात आपको माननी पड़ेगा। तो अगर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बताया, तो फिर आपको मानना पड़ेगा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है उनको पूरा एतमाद था हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफादारी पर। ठीक है, अगर भरोसा ना होता तो वो कैसे बगैर बताते? ठीक है, आप सोच सकते हैं कि अगर किसी के अंदर यानी वफा ना हो, तो अगर आप उसको अपने राज से आगाह करें तो नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, आप फिर सोचें कि आप कितनी बड़ी तोहमत लगा रहे हैं, हैं? आपने एक ऐसे शख्स को आगाह कर दिया कि जिस पर एतमाद ही नहीं था। ठीक है, तो फिर आप क्या कहेंगे? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफादारी भी मशकूक हो जाएगी। ठीक है, आपने इस राज को अफशा करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यानी कहना चाहिए मुश्किलात में डालने का यानी आगाज कर दिया। ठीक है, और इस ला यानी बात को कोई ईमानदार कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। तो अब इससे साबित हुआ कि सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वो ईमान है जिस पर अल्लाह को भी, अल्लाह तो जाहिर जानते ही है ना सब कुछ, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जो आपके ख़ास साथी हैं जिनको हम शेर खुदा भी कहते हैं, उन लोगों को सबको एतमाद है, इसीलिए उनको इस राज से आगाह भी किया गया और शरीक के सफ़र होने की सआदत भी अता फरमाई गई। और फिर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के ईमान की गवाही वो मालिक जो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, ठीक है, जो आपके सीने की बातों का भी इल्म रखता है मालिक, उस मालिक ने दी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तस्दीक की, तो अगर आज का बेअमल मुसलमान सिद्दीक अकबर पर ज़बान तान दराज करने की जुरत करता है तो वो अपना ही कुछ बिगाड़ता है, सिद्दीक अकबर की शान में कमी नहीं हो सकती। ठीक है, कोई उनको उनके दर्जे को कम नहीं कर सकता। अल्लाह ताला हम सबको हर तरह के तासुब से पाक होकर अल्लाह उसके रसूल की बातों पर यकीन और ईमान रखने की तौफीक अता फरमाए। एक ज़रूरी और ख़ास बात चलते चलते आपको बताते चलते हैं, सहीहैन में ये रवायत मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया, मैं आपको हदीस सुनाती हूँ, हदीस नंबर 123 है यहाँ पर, और बहुत से मकाम पर यह हदीस बयान हुई है, बहुत से मुहद्दिसीन ने बयान की है और सहीहैन में भी मौजूद है। बहरहाल यहाँ पर है कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की राह में लड़ाई की क्या सूरत है, क्योंकि हम में से कोई गुस्से की वजह से और कोई गैरत की वजह से जंग करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ सर उठाया और सर इसलिए उठाया कि पूछने वाला खड़ा हुआ था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह के कलमे को सर बुलंद करने के लिए लड़े वो अल्लाह की राह में लड़ता है, अदरवाइज लड़ाई नहीं है, वो तो अपना गुस्सा पूरा करना है, अपने गुस्से को निकालता है, और अपने गुस्से के लिए लड़ना झगड़ना इस्लाम में बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ठीक है,
लड़ाई झगड़ा करने वालों को अल्लाह ताला बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन, अल्लाह ताला फसादियों को पसंद ही नहीं करते। हाँ, जब अगर अल्लाह का हुक्म आ जाए, अल्लाह के लिए हो, तो फिर ये बात पसंदीदा हो जाती है, क्योंकि ये मालिक के हुक्म के मुताबिक है और मुसलमान का हर काम अपने मालिक के हुक्म के मुताबिक होना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक रफीक मरहमत फरमाएं और अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पे चलाएं और अल्लाह ताला हमें हर तरह की गुमराही से बचाएं।